खांसी से बचने के लिए 150 ग्राम अदरक को गैस पर कुछ इस तरीके से भून लें। बाद में उसको चम्मच की हेल्प से इस तरीके से छीलने के बाद में छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लीजिएगा। कट करने के बाद में एक मिक्सी जार में डालकर ब्लेंड करके पेस्ट बना लीजिएगा। उसके बाद में पैन में 1 चम्मच घी डाल के ये जो अदरक वाला पेस्ट है उसको अच्छे से भून लीजिएगा। जब आपका अदरक का पेस्ट भून जाए उसमें 300 ग्राम गुड़ ऐड कीजिएगा और गुड़ को पूरी तरह से मेल्ट हो जाने दीजिएगा। जब आपका गुड़ पूरी तरह से मेल्ट हो जाए उसमें काला नमक, हल्दी और काली मिर्च डाल के अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा और इसको वापस से पकाइएगा जब तक कि आपका गुड़ जो है वो इस कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाता। इसके बाद में आप इसको बटर पेपर पर इस तरीके से डाल दीजिएगा कैंडी की शेप में और सूख जाने के बाद में आपकी जिंजर कैंडीज बनके तैयार हैं। इससे आपकी खांसी ठीक होगी। आप इनको स्टोर करके रख सकते हो, बड़े बूढ़ों को दे सकते हो। ये काफ़ी काम की चीज़ है, इसीलिए इस वीडियो को ज़रूर सेव कर लीजिएगा।